नमस्कार मित्रों, मैं स्वामी प्रवीणानंद कौल आपके सामने एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हूं। हमारे YouTube चैनल तंत्र मंत्र जंत्र में आपका स्वागत है। अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बजाना ना भूलें ताकि मेरा अगला वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो आइए, खांसी के लिए हम एक तंत्र बता रहे हैं जिससे आपका खांसी तुरंत ठीक हो जाएगा। शुक्रवार या मंगलवार को लोहवान के पौधे की जड़ लाकर गले में बांध दें, खांसी से आराम मिल जाएगा। मित्रों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा, हमें आपके कमेंट का इंतजार